अपने नॉर्मल से कीबोर्ड पे टाइप करते करते बोर हो गए हो तो अपने ब्राउजर में सर्च कर लेना मेकवाइब और इस वाली वेबसाइट पे चले जाना और बस डाउनलोड पे क्लिक कर देना। आप देख सकते हो विंडोज, मैकओएस, लिनक्स ये तीनों ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए ये टूल मौजूद है। इंस्टॉल करके ओपन करोगे तो आपको इतने सारे कीबोर्ड्स के ऑप्शन मिलेंगे। पहले आपका कीबोर्ड ऐसा साउंड करता था, लेकिन अब आपका कीबोर्ड मैकेनिकल कीबोर्ड की तरह साउंड करेगा। मतलब जिनको कीबोर्ड पे डेली टाइप करना रहता है वो बिना मैकेनिकल कीबोर्ड पे पैसा खर्च किए बिना इसको एंजॉय कर सकता है। ट्राई करो और ऐसे और अमेजिंग टूल्स के लिए फॉलो करो।